व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का नया न्यू व्लॉग। ये देखें माशाल्लाह से फातिमा आनिया क्या मुझे समझ में नहीं आया, क्या बोल के गई? इधर इधर मैं 1 क्लास में गई। सुना A1 ग्रेड आया, A1 ग्रेड आया, A+ आया या A1 ग्रेड आया? मुझे क्या पता, इसने कुछ देखा ही नहीं अभी तक। इसको नहीं पता क्या? नहीं पता। मैं आई थी, मैं 3 में थी। मुन्नी बाजी का है, मुन्नी बाजी अभी झूले लेने जाएंगी। झूले लेने जाएंगी। तो हमारे घर में आज एक सीन होने वाला है अनकरीब, क्योंकि ये बच्चे सबसे बड़ा जो शरारती है ना वो ये, इसको देख सकते हैं। इसने कल जिद की थी, लेकिन मैंने मुन्नी बाजी को बोला कि बाजी दिखाता हूँ अभी। जी भाभी इधर इधर इधर। क्या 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 कल इमोशन हो गए थे आप? इमोशनल हो गए थे? नीचे करो ना, नीचे। क्या हुआ था कल? कल क्या हुआ था? कल ये हुआ था कि इंडिया जीत गया। अच्छा, तो रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। फिर आप रो रहे थे? नहीं जी बेटा, कान में पता नहीं क्या बोल लिए। पाकिस्तान ने बोला हाँ। ये इंडियन जीता है ना, पाकिस्तान वाले का। इंडियन इसने कहा इसने नहीं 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 नहीं, छोड़ो, इधर आओ, बताओ बताओ। फातिमा यहाँ पर क्या बना रहे हैं हम? मुन्नी आजी ने बोला है पाव बनाना। अभी मजा आएगा ना। कहाँ से लेके, यहाँ से लेके ये पूरा यहाँ तक मुन्नी बाजी को हमने बोला है कि ये बच्चे हैं, बाहर भी नहीं जाते, यहाँ पर खेलते रहते हैं, लेकिन गाड़ियाँ भी खड़ी होती हैं बहुत सारी। तो यहाँ पर इनके लिए पार्क बनेगा छोटा सा, जिसमें झूले वूले लगेंगे। तो आज जाएंगे झूले लेने, 3 झूले। बस स्लाइड है। एक वो जो होता है ना, पहले वो जो ए करके बनता है, फिर यू हाँ हाँ, एक झूला आता है। अभी हम लोग बैट बॉल खेलने इसलिए पर थोड़ा सा वेट। और सुने आप रो क्यों रहे थे कल? कल पाकिस्तान और इंडिया का मैच था और रेहान रो रहा था ऊपर। अभी भाभी ने मुझे बताया कि ये रो रहा था कल, ठीक है, बहुत इमोशनल हो गया था बेचारा। कैसे रो रहा था कि पाकिस्तान क्यों? अब फर्स्ट मैच है, कोई मसला नहीं है, हम यहाँ पर डूबे हुए हैं, पूरा पाकिस्तान अभी गमज़दा है, तो हम क्रिकेट को नहीं देख रहे हैं, सही है, ठीक है ना। सबसे पहले अभी दुआ करो कि जो लोग डूबे हुए हैं उनके लिए, है ना फातिमा? सही बोल रहा हूँ ना? ये कान में पता नहीं क्या बोलेगी। यहाँ पर तारे ये आपका कितना चक्कर है? अच्छा, सुबह से ये जारी। कल रात को 3 बजे खत्म किया था। हाँ, और सुबह 6 बजे दोबारा। कल रात 3 बजे खत्म करने के बाद सुबह 6 बजे से दोबारा जारी किया जाता। कितने गाँव हैं आगे? ये वैसे तो एक ही गांव है जिसके जो फैमिलीज अब इवैक्यूएट नहीं हो सकी। अच्छा। पिछली वाली जितने भी गांव हैं इनकी फीमेल्स खासतौर पे इवैक्यूएट हो गई थी। ठीक है। और इस गांव में अभी हम जा रहे हैं, वो गांव जो है उसकी फैमिलीज काफी ज्यादा है ठीक है। बता रहे हैं कि फीमेल्स हैं काफी ज्यादा जो इवैक्यूएट अभी तक हो नहीं सकी, और ये ऑपरेशन गुज़श्ता दिन रात 3 बजे रोक दिया गया था और अब दोबारा से बाकायदगी से इसे शुरू कर दिया गया है। अच्छा, बड़ी इम्पोर्टेंट है कि आप ठीक लोकेशन का अंदाज़ा लगाएं, आपकी नेविगेशन बिल्कुल ठीक हो, ताकि आपको पता चल सके कि आप घरों तक ठीक तरीके से पहुंच रहे हैं। कुछ लोकल्स भी इनके साथ शामिल हैं जो इन्हें बाकायदा से हेल्प कर रहे हैं नेविगेट करने में, लोगों तक पहुंचने में, असल जो घराने हैं उनकी तरफ जाने में। ये वो सामने फैमिली है खवातीन की जिसे रेस्क्यू करना है, और इसके लिए तकरीबन ये 5 किलोमीटर दूर आए और वो खवातीन वहां से होकर इशारे कर रही हैं। फौज के जवान पहुंच गए हैं, ये उन्हें तसल्ली दे रहे हैं, बता रहे हैं हम आप तक पहुंच रहे हैं, आप थोड़ा सा सब्र करें। और ये उम्मीद है, ये खुशी है जो इन लोगों के चेहरों पर है कि कोई है जो इन तक पहुंचा है। आज आप देखें तो बच्चे चीखें
और यहाँ से लोगों को बचाना है, रेस्क्यू करना है। ये इसके पीछे जाओ आप ये घर के अंदर का इसके पीछे जाओ भाई, सीढ़ी है, सीढ़ी है, उस बंद के पीछे जाओ, उधर है दरवाजे से सीढ़ी है बस। अंदर नहीं जाएगा यार, अंदर जाते पानी अंदर कम है ना, पानी तो बोले कि नहीं अंदर नहीं जा सकते, अंदर नहीं जा सकते। अंदर से कोई पति न कटे करो यार ये इनको इस पे ले आए ना, ये टायर के ऊपर सीढ़ी डाले थे इसके अंदर पानी बहुत ज्यादा है। ओके दरवाजा खोल दो भाई। ओके वो बड़ा गेट है, बड़ा गेट है, वो प्रॉब्लम होगा आप देंगे, गेट खुलेगा ही नहीं सर, ये सर बनेगा किधर जाना है बाद में, इसीलिए कह रहा हूँ कि उनके सर भी बचाने हैं, जाना है कुछ देर नीचे फिर को नहीं है, छोड़ दे क्लियर करता है मार रहे हैं। और उसकी वजह यह है कि इन तक इनके फौजी जवान पहुंच गए हैं। ये वो हमारी खवातीन है। तारों के साथ नहीं होना ध्यान करिए, बिजली की तारें और बहुत करीब है, पानी लगा हुआ है, ध्यान से हाथ लगा, मुश्किल तरीन मरहला, चूंकि जगह तंग है